दोस्तों, आज मैं लाया हूँ बेनेड्रिल कफ सिरप के बारे में आप लोगों को जानकारी देने के लिए। यह दवा एलोपैथिक दवा है दोस्तों। इसका उपयोग मुख्य रूप से खांसी, सर्दी और गले में खराश को ठीक करने के लिए किया जाता है। इसका उपयोग दोस्तों सूखी खांसी हो या फिर बलगम वाली खांसी, दोनों प्रकार की खांसी में इसका उपयोग बहुत अच्छी होती है। यह बहुत ही अच्छा दवा है। यह दोस्तों बेनेड्रिल सिरप गाढ़े बलगम को पतला करने में मदद करता है, जिससे कि बलगम को बाहर निकालने में आसानी होती है। इसका उपयोग सर्दी, खांसी, गले में खराश, गले में जलन, इस तरह की समस्याओं में किया जाता है। यदि किसी का नाक बह रहा हो, छींक आ रही हो, गले में दर्द हो रहा है, आँखों में पानी आने जैसे लक्षणों से यह दवा राहत प्रदान करता है। यह दवा सूखी खांसी तथा बलगम वाली खांसी, दोनों प्रकार की खांसी को ठीक करने में काफ़ी मददगार साबित होता है। यह दवा दोस्तों फेफड़ों में जमा बलगम को पतला करके बाहर निकालने में काफ़ी मदद करता है। इस दवा का मुख्य घटक दोस्तों डाइफेनहाइड्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड है, जो एंटीहिस्टामिन है, जो एलर्जी के लक्षणों को ठीक करता है, जैसे कि छींक आ रही हो, नाक बह रहा हो, इस समस्या को ठीक करता है। इसके साथ इसमें अमोनियम क्लोराइड भी मिला हुआ है, जो कि बलगम को पतला करता है, जिससे कि बलगम को बाहर निकालने में आसानी होती है। साथ ही साथ इसमें सोडियम साइट्रेट भी है, जो कि बलगम को ढीला करने में मदद करता है और गले की खराश को ठीक करने में मदद करता है। इसका उपयोग दोस्तों 4 से 6 वर्ष के छोटे बच्चों के लिए 2.5 ml करके दिन में 2 से 3 बार दिया जा सकता है और 6 से 12 वर्ष के बच्चों के लिए 5 ml दिन में 2 से 3 बार दिया जा सकता है तथा एडल्ट लोगों के लिए या फिर 12 वर्ष से अधिक आयु वर्ग के लोगों के लिए दिन में 2 से 3 बार 10-10 ml करके आप इसे सेवन कर सकते हैं। यह दवा दोस्तों बहुत अच्छी दवा है, खासकर खांसी के लिए बहुत ही उपयोगी दवा है। सूखी खांसी हो या फिर बलगम वाली खांसी, आप इसे लेते के साथ ही तुरंत इसमें राहत देता है। दोस्तों, यह दवा आप किसी अच्छे डॉक्टर की सलाह पर यूज कर सकते हैं। मेरे द्वारा दी गई जानकारी यदि आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।